हेलो, नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फार्मा विद विक्रम में। आज हम बात करेंगे क्यू कॉड जेडेक्स सिरप के बारे में। इस सिरप के क्या क्या यूजेस हैं, बेनिफिट्स, डोज, साइड इफ़ेक्ट्स, कंपोजिशन, प्राइस। इस वीडियो में इस सिरप का पूरा रिव्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अब बात करते हैं इस सिरप के बारे में। इस सिरप में जो कंपोजिशन होता है उसमें 2 कंटेंट्स होते हैं। इसमें पहला कंटेंट्स जो है वो डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन हाइड्रोक्लोराइड और दूसरा क्लोरोफेनेरामिन मिलिएट होता है। इसमें जो है डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन 10 mg में होता है और क्लोरोफेनेरामिन मिलिएट 4 mg प्रति 5 ml में होता है और इसे क्यू फार्मा हेल्थ केयर लिमिटेड कंपनी बनाती है। और इस सिरप की प्राइस जो है वो 130 रुपये है। ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। अगर ये आपको इस नाम से ना मिले तो आप इसका कंपोजिशन बताकर अन्य कंपनी की भी ले सकते हैं। और ये सिरप जो है शेड्यूल H का ड्रग है, जिसे यूज़ करने के लिए आपको डॉक्टर की प्रिस्क्राइब की ज़रूरत होती है। उसके बाद ही आप इस सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। यह सिरप जो है सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। साथ ही किसी व्यक्ति को एलर्जी हो, जैसे कि आँखों से पानी आ रहा हो, नाक से पानी निकल रहा हो, गले में खराश हो, तो इन सभी कंडीशंस में इस सिरप का बहुत ही बेस्ट रिज़ल्ट है। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो एक एडल्ट व्यक्ति में इस सिरप को 10 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है। और अगर कोई बच्चा 5 साल से ऊपर का है और 10 साल तक का है तो उसे 5 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है। और इस सिरप को यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें, तभी इस सिरप का प्रयोग करें। और इस सिरप को कभी भी प्रेग्नेंट वुमेन को नहीं देना चाहिए। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो इस सिरप के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे कि जी मिचलाना, उल्टी आना, नींद आना, आलस आना, ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। ये किसी किसी को हो सकते हैं, सभी को नहीं। तो इस वीडियो में मैंने आपको क्यू कॉड जेडेक्स सिरप की पूरी जानकारी दी है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।